गला ही ख़राब हो गई। अगर आपको भी ऐसी दिक्कतें आ रही हैं, अभी सर्दी का मौसम चल रही है, अभी तो सभी को ये दिक्कत होगी कि उसको गले में थोड़ा बोलने में थोड़ा दिक्कत होती है, ज़्यादा ठंड लगती है। तो हर कोई चाहते हैं कि एक अच्छी कफ रेमेडी की सर्च करते होंगे। तो सबसे बेस्ट कफ रेमेडी जो है वो है फॉरएवर का एलोट्राम। इसमें है हल्दी और एलोवेरा जेल, और कहते हैं कि 10 ग्लास हल्दी वाला दूध के जितना विटामिन जितना फ़ायदा होता है वो इसमें जो टेबलेट है, एक टेबलेट का इतना ही फ़ायदा होता है। तो आप इस प्रोडक्ट को एक बार ज़रूर यूज़ करें।